तो गाइस आज हम रोस्ट करने वाले हैं बाबा सीर बाबा को। भाई आपके लिए चैलेंज है यार। क्या चैलेंज है? यहाँ से कूद के दिखाना पड़ेगा सर। अरे पागल हो गया क्या? कौन कूदेगा? 1 लाख लाइक मिलेंगे। 1 लाख लाइक। चल यहाँ। अरे अपने सब्सक्राइबर के लिए कुछ भी यार, चल हट जा। अब मैं कूद रहा हूँ, ठीक है? 1 लाख लाइक कर लेना, कूद रहा हूँ भाई। अरे भाई तू सच में कूद यार। ये बाबा सीर भाई अपन लोगों को चूतिया बना रहे हैं। एक तो कूदते वक्त वीडियो नहीं दिखाया और ऊपर से भाई कूदते टाइम इसने पैंट पहना था और नीचे तो साला चड्डी में पड़ा हुआ। ये सोचता है सबको इसकी तरह बाबा सीर की बीमारी है, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये चूतिया बना।